Am I audible? Can anyone just let me know if I'm audible or not? Am I audible? All right. Thank you so much. Thank you. Okay. So we all are here today for a very, very special live chat. Okay, great. Thank you. It's raining. Okay, maybe. It's not raining over here, I guess. Thank you so much, all of you, for joining in today. So I think Diwali preparations has started for all of you all. I'll just wait for 1 minute for everyone else to join in, and then we'll start with the session. I hope all of you are doing really great and preparing for your exams. If you are appearing from IEI for December attempt, or you might be having lots of Diwali preparations going on. Hello, Kunal. Alright, so today is a very special live chat for us, and we are having Pravesh Thakur with us today. So I'll just quickly invite him to our live chat. I think he's not online, so just give us 1 minute. Am I audible to you? Hello, ma'am. Hello. Yeah. I hope you're doing good. Hello. Yeah, I'm fine. Okay. So as you all know, now he's really famous. So Pravesh Thakur, he's 26 years old and he currently lives in Piparia, which is a small town near Bhopal, Madhya Pradesh. Has studied commerce without mathematics, which we'll be coming up later on. We'll be talking about that as well in our session. He's currently working in LIC as an assistant in claim settlement department since 2016. And he has also he has cleared CB1, CB2 and CB3 from IEI. And as we all know, he was all in the rank holder one in CM1 in July 2022 attempt. So very congratulations, Pravesh, and this is a very, very big achievement. So now we'll be talking with him, where he'll be guiding us. He'll be sharing his strategy, what was his formula to success. And okay, Pravesh, चलो. सो व्हेन डिड यू स्टार्टेड योर प्रिपरेशंस? आपने कितने मंथ्स एंड कितने आवर्स दिए CM1 को? एकदम स्टार्टिंग से आप बताओ अपना जर्नी. हाँ, CM1 की प्रिपरेशन असल में मैंने स्टार्ट करी थी मार्च 2022 के अटेम्प्ट के लिए, बट अनफॉर्चुनेटली वो समय पे मैं क्लियर नहीं कर पाया था. मेरा पेपर भी टेक्निकल रीजंस की वजह से हो नहीं पाया था, और उसके बाद फॉर्चुनेटली July 2022 में एक और अटेम्प्ट अनाउंस हुआ IEI का, तो आई वाज मोर देन प्रिपेयर्ड फॉर द जुलाई अटेम्प्ट. और जुलाई अटेम्प्ट या मैं उसके लिए बहुत अच्छे से प्रिपेयर था, और इसकी प्रिपरेशन पहले जो मार्च अटेम्प्ट था उसमें ही मेरे सारे कॉन्सेप्ट वगैरह क्लियर हो गए थे. तो जुलाई अटेम्प्ट के लिए तो बस मैं बस प्रैक्टिस कर रहा था प्रीवियस ईयर पेपर्स एंड ऑल. ओके, तो आपने टोटल में कितने मंथ्स के लिए प्रिपेयर किया CM1 के लिए?
मार्च अटेम्प्ट के लिए? मार्च अटेम्प्ट के लिए मैंने अक्टूबर में एक्सट्रेस को ज्वाइन किया था, और अक्टूबर से आप देख लेंगे तो अराउंड 8 to 9 months जो है सीएम वन को मैंने प्रॉपर दिया। हाँ, 7 months के अराउंड। हाँ, करेक्ट। ओके, सो एंड आप सिंस यू आर वर्किंग प्रवेश, तो यहाँ पे ऑलमोस्ट हमारे जो सीएम वन के स्टूडेंट्स है, जनरली दे आर स्टूडेंट्स, कॉलेज स्टूडेंट्स, some of them are working. तो आप हमें ये बताओ कि along with your job, how did you manage to study? आपने कितना everyday कितना hours पढ़ा and आप कैसे वो consistency maintain कर पाए? To be honest, मैं सुबह पढ़ना पसंद करता हूँ, तो मैं daily 6 to 9 में पढ़ता था, और paper A especially, और paper B को मैं शाम में देखता था, like 7 to 9 या इस time पे। तो बेसिकली सुबह 6 to 9 एंड शाम को 7 to 9 अराउंड, सो बेसिकली 4 to 5 आवर्स एवरी डे यूज टू गिव अलोंग विद द जॉब। सॉरी, ऑन वीकडेज, वीकेंड पे मैं ज्यादा टाइम देता था। वीकेंड पे 6-7 आवर्स आप स्ट्रेच कर लेते थे, 7-8 आवर्स। ओके, सो दैट इज एक्चुअली रिक्वायर्ड बिकॉज सीएमएन सिलेबस इज एक्चुअली बिग, सो यू नीड दैट टाइम टू एटलीस्ट यू नो फिनिश द सिलेबस एज वेल। ओके, so apart alright, so we all know that you gave CB1 CB2 as well, and CM1 is very much different from CB1 CB2. isme aapka kafi zyada paper B and paper A mein bhi kafi mathematical notations hai, typing hai, integration, differentiation. Since you are a student without mathematics in class 11 and 12, so we have some students jo 11 12 mein jinko maths nahi hota, actual journey. तो उस पर्सपेक्टिव से अगर आप बता सकते हो, सिंस CM1 में इंटीग्रेशन इज रिक्वायर्ड, तो आपने कैसे डील किया उस शॉर्टकमिंग को? हाँ, मतलब मैं ये मानता हूँ कि CM1 जो है मोस्टली अगर आपके कॉन्सेप्ट क्लियर है तो कैलकुलेशन पार्ट इज वेरी इजी, मतलब नॉट वेरी इजी बट कंपैरेटिवली इजी हो जाता है अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है। और एक्चुएटर्स में तो आप लोग का पहले मैं बहुत डरा हुआ था, मैं भी खुद डरा हुआ था जब एक बार मैंने ट्राई किया था खुद से करने के लिए CM1, तो मैं अराउंड 9 to 10 चैप्टर्स तक पहुंचा, उसके बाद मेरे को चीजें बहुत डिफिकल्ट लगने लगी, तो फिर मैं यूट्यूब पे गया, मैंने सर्च किया कि CM1 कौन पढ़ा सकता है, तो एक्चुएटर्स का वहां पे रिकमेंड हुआ, और मेरे कुछ कलीग्स है उन्हें भी बताया, तो दैट्स फाइन, उसके बाद तो सब सॉर्टेड हो गया। तो आपने थोड़ा बेसिक्स ब्रश अप करा एंड देन स्टार्टिंग में इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन थोड़ा बेसिक्स आपने किया, राइट? हाँ, ओके, क्योंकि आपके 11 12th में आपके मैथ्स नहीं था, सो आई थिंक आपको थोड़ा उधर ब्रश अप करना पड़ा था, राइट? ओके, सो ओवरऑल अगर आप थोड़े बहुत लाइंस में यू कैन एक्सप्लेन दैट व्हाट वाज योर स्टडी स्ट्रेटजी फॉर CM1, मतलब आपका क्या अप्रोच था फ्रॉम डे वन, कैसे आपने पेपर ए पेपर बी को मैनेज किया, वो पूरा एक बार जस्ट गाइड कर दो टू ऑल द स्टूडेंट्स, क्योंकि CM1 जनरली सबका फर्स्ट पेपर होता है, so we all are very scared before our first paper, तो वो हम कैसे उस चीज को अच्छे से डील कर सकते हैं? CM1 के लिए जब मैं पढ़ाई शुरू करी तो मैंने मटेरियल लिया पहले, मटेरियल का पूरा रीड किया, एग्जाम्पल्स रीड किए, और जो चैप्टर के लास्ट में क्वेश्चंस होते हैं उनको सॉल्व करने का ट्राई किया, तो सारे चैप्टर के साथ ये किया है, और लास्ट में जो असाइनमेंट्स होते हैं आपके असाइनमेंट्स हैं मटेरियल में, और एक चीज जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जब आप वीडियो लेक्चर्स के थ्रू पढ़ रहे हैं तो अपने लैंग्वेज में नोट्स बनाना बहुत जरूरी है। आप 1 घंटे का 2 घंटे का क्लास देखते हैं और बार, मतलब हर बार नहीं देख सकते, सपोज आपको कोई चीज है, डाउट है या ऐसा कुछ है, तो उसको नोट डाउन करना है फ्यूचर रेफरेंस के लिए। करेक्ट, एंड पेपर भी आपने कैसे पढ़ा इसके साथ? पेपर भी साइमल्टेनियसली पढ़ना ही बेस्ट स्ट्रेटजी है, क्योंकि हम लोग जो पढ़ रहे हैं पेपर ए में उसी को अप्लाई करके एक्सेल सॉल्व करना है, तो जैसे आपने पेपर ए का जो भी कॉन्सेप्ट पढ़ा है तो पेपर बी का भी सेम चीज आपको प्रैक्टिस करना चाहिए। करेक्ट, ओके, सो जैसे जैसे पेपर ए के वीडियोस हम लोग करते जाते हैं वैसे वैसे हमें पेपर बी का भी करते जाना चाहिए चैप्टर्स, एंड पेपर ए में आपने मटेरियल पढ़ा, बिकॉज IA के लिए मटेरियल रीडिंग, क्वेश्चन सॉल्विंग, बैक क्वेश्चन सॉल्विंग, एक्सरसाइज सॉल्विंग इज वेरी इंपॉर्टेंट। ओके, तो आपका सिलेबस मार्च मंथ के कितने टाइम पहले आपका सिलेबस हो गया था, और आपने रिविजन कैसे किया,
मतलब रिविजन में जनरली लोग कंफ्यूज हो जाते हैं स्टूडेंट्स की हमें क्या करना चाहिए, तो आपका रिविजन का क्या स्ट्रेटेजी था वंस सिलेबस वॉज ओवर? हाँ, रिवीजन के लिए मैं क्या करता था कि एक बार तो समरी जो है चैप्टर की वो पढ़ना है, उसके बाद आपने जो रिकॉर्डेड वीडियोस देखे हैं, लाइव क्लासेस किए हैं, उनके जो नोट्स ने बनाए उनको पढ़ना है, और जब आप प्रैक्टिस करते हैं पुराने क्वेश्चन पेपर्स की ओल्ड या जो भी मॉक्स वगैरह आप दे रहे हैं, तो उसमें कुछ चीजें होती है जो आप रिपीटेडली गलत कर रहे हैं, तो उनको भी नोट डाउन करना है। तो एग्जाम के जस्ट पहले वो जो तीन चार चीजें आपके पर्सनल नोट्स हैं और जो आपने मिस्टेक्स का एक पूरा बनाया हुआ है कि ये रिपीटेड मिस्टेक्स हो रही हैं, उनको एक बार देखना है एग्जाम के जस्ट पहले। राइट, सो आई थिंक ये बहुत अच्छा स्ट्रेटेजी होता है जो आई थिंक वेरी गुड स्टूडेंट्स जनरली दे फॉलो दिस, कि अपने मिस्टेक्स को एक जगह पे लिख लेते हैं ताकि वो जो रेपिटेटिव मिस्टेक्स है वो हम वापस एटलीस्ट दोबारा एग्जाम में उसे रिपीट ना करें। एंड आईईआई पास्ट पेपर्स आपने कितने टर्म्स के सॉल्व किए थे? प्रवीण सर ने कहा था कि एटलीस्ट साल के आपको पेपर्स करने हैं तो 10 टर्म्स हो गए थे, आई थिंक उतना तो मैंने किया ही किया है। और CM1 क्या है कि इसके पहले जो CT1 एंड CT5 के जब ओल्ड सिलेबस में था वो कुछ चैप्टर्स जो हैं वो हट गए थे, तो जब से CM1 एज अ सब्जेक्ट आया है उससे तो लेके अभी तक आपको करना ही चाहिए। ओके, तो मतलब रीसेंट 2019 से तो आपने सारे अटेम्प्ट्स के किए एंड उसके पहले का भी आपने कुछ कुछ किया था। ओके, सो यस, आईईआई पास पेपर सॉल्विंग इज डेफिनेटली वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि पेपर पैटर्न हमें पता चलता है। अगर आपको पेपर पैटर्न नहीं समझोगे एंड डायरेक्टली एग्जाम में जाके बैठोगे तो बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा। सो आई थिंक आईईआई पास पेपर सॉल्विंग एंड अलॉन्ग विद दैट इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि हम लोग मॉक पेपर्स अच्छे से दें, राइट? मॉक एग्जाम्स भी हमें देना चाहिए। उसका फायदा एक और होता है कि जब आप बहुत सारे पेपर्स देते हैं, बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, तो आप एग्जामिनर के माइंडसेट को आप समझ सकते हैं कि वो क्या पूछना चाह रहा है या मोस्टली क्वेश्चंस का क्रक्स क्या है। करेक्ट, ओके, सो यू हैव कंप्लीटेड फेलोशिप फ्रॉम इंश्योरेंस इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया, IIII जो हम बोलते हैं, तो आपका वो आपने कंप्लीट किया 2018 में, उसके बाद यू डिसाइड कि मुझे एक्चुअरियल साइंस करना है, एंड व्हाई डिड यू डिसाइड कि मुझे एक्चुअरियल साइंस करना है? ये इंटरेस्टिंग है क्योंकि मैंने जब LIC ज्वाइन की थी तो मेरे को पता नहीं था ये सब एक्चुअरीज के बारे में, मेरे को बिल्कुल नॉलेज नहीं था। जब मैं पढ़ाई भी कर रहा था अपनी, कॉलेज कर रहा था, तभी को पता है। जब मैंने IIII क्लियर किया तो मेरे ऑफिस में कुछ लोग थे, उन्होंने बताया कि LIC में आपको इन हाउस एक्चुअरियल डेवलपमेंट करके एक फैसिलिटी है, उसमें अगर आप करते हैं ये उसकी पढ़ाई करते हैं तो आपको प्रमोशन पोस्टिंग में बहुत फायदा मिलता है, तो इसके लिए मैंने एक्चुअली की पढ़ाई स्टार्ट करी। अच्छा, तो आपको IIII से कुछ हेल्प मिला इसमें? हाँ, IIII एक्चुअली आपके बेसिक इंश्योरेंस का फाउंडेशन है, जो कहाँ से इंश्योरेंस स्टार्ट हुआ है और उसके सारे एस्पेक्ट जो हैं वो आपको IIII के बुक्स पढ़ने से चलता है। तो या और इसका CM1 में क्या होता है, जैसे आप प्रोडक्ट टाइप्स पढ़ते हैं, CT5 में जब आता है कि आपका प्योर एंडोमेंट है, एंडोमेंट एश्योरेंस है, टर्म है, यूलिप है, ये सारी चीजें मेरे को पहले से बता दी, तो इसका मेरे को बहुत फायदा मिला। ओके, ग्रेट। CM1 में कौन सा चैप्टर आपको सबसे डिफिकल्ट लगा एंड सबसे चैलेंजिंग लगा एंड आपको उसको कैसे प्रिपेयर किया सारे पेपर्स को? CT1 के सेक्शन में ऐसा कुछ था नहीं खास। आई थिंक CT1 में जो मोस्ट चैलेंजिंग है वो है टर्म स्ट्रक्चर ऑफ इंटरेस्ट रेट, और CT5 में जो है ज्वाइंट लाइफ वाला थोड़ा डिफिकल्ट है। तो प्रैक्टिस अगर आप करते हैं, लाइक आपने सिलेबस पढ़ लिया है, मटेरियल पढ़ लिया है, आपको कॉन्सेप्ट क्लियर है उनके, तो कई बार अलग अलग चीजें अलग अलग तरीके से पूछते हैं, तो आप जितना प्रैक्टिस करेंगे उतना वैरायटी ऑफ क्वेश्चन जितना आप करेंगे उतना ज्यादा हेल्पफुल रहेगा। राइट, ओके, सो बेसिकली आपको टर्म स्ट्रक्चर, विच आई थिंक बहुत लोगों को कंफ्यूजिंग लगता ही है थोड़ा, एंड IIM में ऑलरेडी उससे थोड़े डिफिकल्ट क्वेश्चंस वो देते हैं, पेपर बी में भी टर्म स्ट्रक्चर के डिफिकल्ट क्वेश्चंस रहते हैं, सो उसके लिए प्रिपेयर करने का एक ही स्ट्रेटेजी है टू डू अ लॉट ऑफ पास्ट पेपर्स, सम्स उसको काफी सॉल्व करें उसके हम, वेरी करेक्ट।
And since exams were happening online, abhi to it will shift offline for IAI. For IFOE, it will be still online. तो आप अपना टाइपिंग का क्या आपने स्ट्रेटेजी फॉलो किया, कैसे आपने टाइपिंग प्रैक्टिस करा, वो आप एक बार हमें गाइड करो. मैं वर्किंग हूँ तो आई थिंक कीबोर्ड से तो मेरा बहुत लंबा रिलेशन रहा है. ऑफिस टाइम में भी मैं पूरा दिन टाइप करता रहता हूँ, तो प्रैक्टिस के ऐसा कोई खास जरूरत नहीं पड़ी. और ग्रेटफुली पोस्ट कोविड उन लोगों ने चेंज किया था कि कुछ पार्ट ऑफ क्वेश्चन पेपर आपको ऑब्जेक्टिव देते हैं, तो उससे बहुत सारा टाइम आपका बच जाता है. तो या एक तो वो ऑब्जेक्टिव जैसे, और दूसरा मैं ऑलरेडी बहुत यूज टू था टाइपिंग से, तो मेरे को ज्यादा डिफिकल्टी हुई नहीं. जैसे इसमें एनविटीज काफी सारा होते हैं, अश्योरेंस फैक्टर्स, तो उनको हम वर्ड में लिखना और नॉर्मल टाइपिंग करना थोड़ा डिफरेंट है. तो उस चीज को आपने कैसे डील करा हाँ कि एनविटी प्रैक्टिस करना है, वो मैथमेटिकल टाइपिंग प्रैक्टिस करना है हमें? शुरुआत में मेरे को दिक्कत होती थी, बट आपकी क्लासेस जो हुई हैं एक्चुएटर्स की, जिसमें टाइपिंग को स्पेसिफिकली में रख के उन्होंने दिखाया कि किस तरीके से आप कर सकते हैं एक पूरा पूरा क्वेश्चन पेपर, तो उसको हम लोग देख के आराम से कर सकते हैं. मैंने भी वही किया था. ओके, तो आप एवरीडे टाइपिंग प्रैक्टिस करते थे, एवरीडे यूज्ड टू स्टडी, मतलब ऐसा कुछ था आपका स्ट्रेटेजी में कि मैं एवरीडे टाइपिंग करूंगा थोड़ा सा प्रैक्टिस? हाँ, मैं ऑफिस में भी करता था. और जो नोटेशंस हैं, तो एक तो आप जो फॉर्मूला होता है वर्ड में उसके थ्रू कर सकते हैं, या दूसरा आप, तो मैं सिंपल जो तरीका था लिखने का उसको ऑप्ट किया था, नोटेशन फॉर्म जिसको हम बोलते हैं, राइट? ओके, तो आप नोटेशन फॉर्म वाज बेटर देन इक्वेशन एडिटर. इक्वेशन एडिटर से भी हम लोग काफी प्रैक्टिस करते हैं, सो इट्स बेटर टू गो विथ नोटेशंस. ओके, करेक्ट. Alright, so paper B is actually a little difficult, and since CM1 काफी लोगों का first exam होता है, तो वो क्या करते हैं ना, paper B को काफी neglect कर देते हैं and वो towards the end करते हैं. या फिर I have seen students paper B में बहुत ज्यादा nervous हो जाते हैं क्योंकि time भी उसमें काफी कम मिलता है, तो वो question paper read करके ही nervous हो जाते हैं. तो वो nervousness को कैसे overcome करें and paper B के लिए कैसे, ये आप एक बार tips दे दो. पेपर बी का जो मटेरियल में जो आई थिंक जितने 60-70 क्वेश्चंस हैं, पर तो वही करना है. और पेपर बी में भी आई थिंक प्रैक्टिस इज द की. आप जितना ज्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना अच्छे से आप. ओके, सो या पेपर बी में भी अगेन वही है, जितना हम प्रैक्टिस कर पाए, जितना क्वेश्चंस पेपर क्वेश्चन पेपर्स एंड जितना मॉक एग्जाम्स हम दे पाए उसी टाइम लिमिट को अपना रख के, सो दैट विल बी अ वेरी गुड थिंग, राइट? ओके, सो आई थिंक CM1 सिंस अगेन सबका फर्स्ट पेपर था, तो कॉन्सेप्ट बिल्डिंग काफी ज्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है बिकॉज CM1 का कॉन्सेप्ट हर पेपर में आगे हम यूज करते हैं. तो उस कॉन्सेप्ट बिल्डिंग को छोड़ के काफी स्टूडेंट्स खाली क्वेश्चन प्रैक्टिस करने पे ज्यादा फोकस करने लग जाते हैं इंस्टेड ऑफ फोकसिंग ऑन कॉन्सेप्ट. तो आपको बताओ कि कॉन्सेप्ट बिल्ड करना कितना ज्यादा इम्पोर्टेंट है CM1 में? कॉन्सेप्ट मेरे को लगता है कि CM1 कॉन्सेप्ट ओरिएंटेड सब्जेक्ट है. मतलब जब तक आप बहुत ज्यादा यूज टू नहीं आते एक्यूमुलेशन डिस्काउंटिंग से, और जब आपके दिमाग में तो जो आपके क्वेश्चंस होते हैं न्यूमेरिकल जो प्रॉब्लम्स होती हैं इजी हो जाती हैं करनी, क्योंकि आप समझ जाते हैं क्वेश्चन क्या डिमांड कर रहे हैं. करेक्ट, करेक्ट. सो अनलेस हम लोगों का कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है, कितना भी इजी समझ है वो भी थोड़ा मुश्किल ही लगेगा हमें. एंड अगर कॉन्सेप्ट क्लियर है, वी कैन ऑल्सो टारगेट अ डिफिकल्ट क्वेश्चन. वेरी ट्रू, वेरी ट्रू. सो वन मोर थिंग, जैसे ये आपने बताया कि आपने क्लासेस करा, मटेरियल रीड करा एंड ऑल दीज, कुछ आपने एक्स्ट्रा रिसोर्सेज यूज करा CM1 में अपार्ट फ्रॉम दीज? कुछ एक्स्ट्रा आपने अपना खुद से रिसोर्स सर्च किया या कुछ किया फॉर CM1? मेरे को लगता है कि आप लोग जो प्रोवाइड कर रहे हैं वो एक वन स्टॉप सॉल्यूशन है. अगर जो आपके डायरेक्शन है उसको फॉलो करे कोई, तो उसको किसी और सोर्स की जरूरत नहीं है. Okay. मैंने जो लाइक वीडियोज ही हैं, लाइव क्लासेस हैं, आपके डाउट क्लियरिंग क्लासेस हैं, आपका खुद का एग्जाम प्लेटफॉर्म है, दैट्स इनफ. राइट, आई थिंक मॉक एग्जाम बहुत हेल्प करते हैं बिकॉज वो हमें अडैप्ट करते हैं पूरा उस चीज में. वेरी ट्रू. सो ओके, जस्ट एनी टिप्स
ओवरऑल, नॉट जस्ट फॉर CM1 बट ओवरऑल एक टिप जो आप स्टूडेंट्स को दोगे, सिंस यू आर वर्किंग तो आपने वो बैलेंस मेंटेन किया है. एंड जनरली व्हाट हैपेंस इज दैट वंस वी क्लियर एन एग्जाम एंड दैट ऑल्सो यू नो विद सच अ ग्रेट अचीवमेंट, तो उसके बाद भी उस चीज को कंसिस्टेंटली मेंटेन करना, वो आप कैसे करते हो? मतलब आप कैसे सुबह में मुझे 3 hours पढ़ना है एंड देन I have to go for my work and then वापस से 2 hours पढ़ना है. Generally क्या होता है ना, ये पूरा जो शेड्यूल होता है इस शेड्यूल को फॉलो करते करते आई हैव सीन हम थोड़े टाइम तक ही मे बी फॉलो कर पाते हैं, फिर हम डीमोटिवेट हो जाते हैं. तो उसको कैसे कंसिस्टेंटली मेंटेन करें हम? मैं जब पढ़ाई करता हूँ तो मैं मटेरियल को एज अ टेक्स्ट कंसीव नहीं करता. मैं उस बुक में जो लिखा है उसका रियल लाइफ एप्लीकेशन क्या हो रहा है, मतलब अब रियल लाइफ में कहाँ आप इस्तेमाल करते हैं उस चीज को. इस तरीके से पढ़ेंगे तो हम बहुत इंटरेस्ट के साथ पढ़ सकते हैं. जब हम इंटरेस्ट के साथ पढ़ेंगे तो हमको लाइक मन होता है कि और पढ़ना है और पढ़ना है और सीखना है. तो हमेशा चीजों को रियल लाइफ के साथ लिंक करते हुए पढ़ना चाहिए. करेक्ट, हाँ दैट इज वेरी ट्रू. एंड आई थिंक कंसिस्टेंसी मेंटेन करने के लिए भी एक डिसिप्लिन चाहिए. सो दैट डिसिप्लिन इज ऑल्सो इम्पोर्टेंट कि हम किसी दिन ऐसा नहीं है कि हम छोड़ दे पढ़ना, तो वो चीज भी नहीं होना चाहिए, कंसिस्टेंसी रहना चाहिए. एंड आई थिंक टारगेट्स हमें मेंटेन करना चाहिए, राइट? कि हमें वो टारगेट्स बनाने हैं एंड वो टारगेट्स को अचीव करना है, राइट? तो आपने भी ऐसा कुछ किया था कि आपने बनाया था कि मेरा इतने मंथ्स पहले सिलेबस खत्म हो जाएगा या इतने टाइम में मुझे खत्म करना है, वैसा कुछ आपने किया था? हाँ, मेरे पास मटेरियल था फिजिकल, तो मैंने उसको डेज में डिवाइड कर लिया था कि मेरे को पर डे इतना पेजेस पढ़ना है, इतने कौन पढ़ने हैं, इतने चैप्टर्स पढ़ने हैं, तो उस हिसाब से मैं प्रिपेयर करता था. लाइक मैं पहले से ही, जब मैं पहला दिन पढ़ाई शुरू करता था तो मेरे को एक फ्रेम पता था कि इस पीरियड में वो सिलेबस को पूरा करना है. करेक्ट, सो टारगेट मेंटेन करना इज आई थिंक वेरी इंपॉर्टेंट. एंड उस टारगेट को फॉलो करना एंड देन अगर कभी टारगेट आपका अचीव नहीं होता था क्योंकि आपका वर्कलोड कभी हैवी हो जाए तो हो सकता है कि आप वो टारगेट अचीव नहीं कर पाए, तो आपको ऐसे डीमोटिवेशन फील होता था कि आई एम नॉट एबल टू अचीव माई टारगेट या वैसा कुछ लगता था आपको, तो आप उसको कैसे ओवरकम करते थे? नहीं, मैंने इतना कुछ हार्ड टारगेट सेट नहीं किए थे. लाइक आप आराम से दिन में 10 से 15 pages पढ़ सकते हैं इजीली, और ऑफिस में भी कई बार ग्रेटफुली मेरे पास वर्कलोड नहीं होता था तो मैं ऑफिस टाइम में भी चीजों को पढ़ लेता था. मतलब कभी ऐसा हो पा रहा है कि लाइक सुबह मैंने जो टारगेट सेट किया वो पूरा नहीं हुआ है उस 3 घंटे के पीरियड में, तो ऑफिस में मैं थोड़ा टाइम निकाल के पढ़ लेता था. ओके, सो दैट वाज ग्रेट. ओके, तो ये बहुत अच्छी बात है. नाउ यू हैव ऑलरेडी एक्सप्लेन्ड दैट आपका मैथ्स नहीं था 11th 12th में, तो आपने स्टिल एंड आपका एक टच छूट गया था पढ़ाई से बिकॉज आपने लास्ट 2018 में 17 में अपना फिनिश किया था, तो उसके बाद वापस से आपने वो कैसे अपने अंदर स्टडीज वाला हैबिट वापस रीगेन किया एंड उसको मेंटेन किया? हाँ, 2018 तक तो मैं कंटिन्यूअसली पढ़ ही रहा था जब मैं IIIT के एग्जाम्स दे रहा था. उसके बाद जब एक्चुअली की पढ़ाई शुरू हुई उस समय पे एसेट दिया मैंने. एसेट में मैथमेटिक्स आता है. मैथ्स की जब मैंने सिलेबस देखी एसेट की तो बहुत सारी चीजें मैंने बिल्कुल नहीं पढ़ी हुई थी. तो यहाँ पे लोकल में जो 11th 12th की ट्यूशन होती हैं, मैंने सर को अप्रोच किया और जो उनके बैचेस होते थे उनके साथ मैं बैठ के पढ़ता था. मैंने मैथ्स वहां से प्रिपेयर की. ओके, तो आपने मैथ्स बेसिकली 11 12th का खुद से प्रिपेयर किया अलग से एंड देन यू वेंट फॉर द पेपर्स. आई थिंक दैट इज आल्सो अचीवमेंट है क्योंकि अगेन टू स्टडी समथिंग स्कूल रिलेटेड अगेन एंड देन गो फॉर रिसर्च इज आई थिंक वेरी गुड अचीवमेंट. दैट मैथ्स इज रिक्वायर्ड बट ऐसा नहीं कि अगर मैथ्स नहीं है तो हम नहीं पढ़ सकते. वी कैन एनी वेज फाइंड वेज टू डू दैट डेफिनेटली. नाउ जस्ट शेयर योर टिप्स जस्ट एज अ यू नो ऑल दी स्टूडेंट्स जो हैं, ऑल ऑफ देम आर न्यू स्टूडेंट्स जिनका फर्स्ट पेपर है CM1 या मे बी सेकेंड पेपर है CM1, तो उनको आप क्या टिप्स दोगे? एंड मोस्ट ऑफ देम आर जस्ट योर ऐसे पढ़ो एंड ऐसे करो ताकि आप अच्छे मार्क्स लेके आ पाओ बिकॉज आपने एग्जाम दिया एंड आपके साथ एक टेक्निकल ग्लिच भी हुआ था मार्च अटेम्प्ट में, तो वो कैसे हुआ था, उसको कैसे अवॉइड कर सकते हैं हम अपने एग्जाम में, वो आप पूरा हमें गाइड करो.
हाँ टेक्निकली आई थिंक आईआई ऑफलाइन शिफ्ट हो गया है, तो वो तो अब कंसर्न नहीं रहेगा। और दूसरा टिप अगर मैं बोलना चाहूँ तो प्रैक्टिस इज द की। जितना ज्यादा प्रैक्टिस करेंगे, जितना ज्यादा आप सिलेबस जल्दी कंप्लीट कीजिए, उसके बाद पास पेपर्स में जाके सॉल्व करने से, मॉक सॉल्व करने, जितने ज्यादा क्वेश्चन जितना वैराइड है वो बहुत हेल्पफुल होता है। एंड इफेक्टिवली कितना CM1 को आपके अकॉर्डिंग टाइम देना चाहिए टू फिनिश द सिलेबस एंड फॉर द रिविजन? मतलब टोटल एक स्टूडेंट अगर एवरी डे 4 to 5 hours निकाल रहा है तो उसे कितने मंथ्स देने चाहिए CM1 को? आई थिंक CM1 का सिलेबस थोड़ा लेंदी है, 27 chapters हैं, तो 3 to 4 hours आप पर डे पढ़ रहे हैं, तो 3 months के अप्रोक्स तो टाइम जाता है लाइक पूरा ओवरऑल कवर करने में, पेपर है पेपर भी दोनों। ऑल राइट, सो आई थिंक वी लॉस्ट यू अ लिटिल टुवर्ड्स द एंड. प्रवेश, आपने क्या बोला? 3 months तो पूरा जाता है टू फिनिश द एंटायर सिलेबस, एंड आफ्टर दैट रिविजन के लिए आपने क्या बोला? रिवीजन के लिए वही है कि आप जो वीडियोस देख के जो नोट्स बना रहे हैं अपने, जो आप मिस्टेक्स रिपीट कर रहे हैं बार बार, कोई जगह नोट डाउन कर रहे हैं, उनको लास्ट में एक बार चेक कर रहे हैं। करेक्ट. एंड पास पेपर सॉल्विंग आपने बोल दिया, मॉक पेपर्स आपने बोला है, वेरी गुड. एंड ऑब्वियसली क्योंकि आप टाइपिंग आपके लिए बहुत मतलब सेम था, बट स्टूडेंट्स के लिए अभी तो टाइपिंग नहीं है, बट IFOA में वी हैव अ लॉट ऑफ टाइपिंग. तो जो IFOA के स्टूडेंट्स हैं उनको आप गाइड करो कि टाइपिंग कैसे, हमें day 1 से टाइपिंग पेपर ए एंड पेपर बी तीनों चीज को कैसे हम लोग को मेंटेन करके चलना है फ्रॉम day 1. हाँ ऐसा है कि स्टेप है, आप पेपर पेपर उससे रिलेटेड पेपर बी के सम्स कीजिए एक्सेल में, और जो टाइपिंग का है तो आई थिंक अगर हम हफ्ते में एक बार भी टाइप कर रहे हैं, लाइक टाइपिंग क्लास कर रहे हैं, दैट्स इनफ। मेरे साथ वही हुआ क्योंकि मैं टाइपिंग यूज्ड टू था, तो मैं हफ्ते में एक दिन ही खाली प्रैक्टिस करता था CM1 की पैटर्न टाइपिंग। होना चाहिए. राइट, सो एक पैटर्न फॉलो करना चाहिए कि हम पहले पेपर ए पढ़ेंगे एक चैप्टर, उसी को पेपर बी में करेंगे एंड उसका टाइपिंग प्रैक्टिस करेंगे. सो दैट पैटर्न शुड नॉट ब्रेक, एंड वो कंटिन्यूअसली हमें अपने टाइम को वैसे डिवाइड करना है कि 3 hours हम पेपर ए करेंगे, 2 hours हम पेपर बी करेंगे, तो कहीं पे बीच में हाफ एन आवर हम टाइपिंग का भी निकालेंगे एवरी डे. तो वो जो टाइम है अगर हम वो मेंटेन करें कंसिस्टेंसी, तो हमारा ऑब्वियसली टारगेट अचीव होते जाएगा. एब्सोल्युटली करेक्ट. एनी बेसिक जस्ट टिप यू वांट टू गिव टू ऑल द स्टूडेंट्स जो अभी स्टार्ट कर रहे हैं अपना एक्चुअल जर्नी, कि ऐसे आपको प्रोसीड करना चाहिए सो दैट यू नो वो हम day 1 से वो चीज मेंटेन करके रखें? टिप CM1 के लिए स्पेशली ये है कि सर पे ध्यान दीजिए, लाइक जो आप पढ़ रहे हैं उसको कॉन्सेप्चुलाइज करके पूरा दिमाग बढ़ा के रखना है, क्योंकि हम लोग CT1 और देन CT5 आता है, तो CT1 में Chapter 10 के आसपास का सारे ही चीजें हैं, उसके बाद कुछ नया नहीं है। लाइक आपने अगर सीख लिया उस Chapter 10 तक सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हैं आपके, तो आप आराम से उसका ये कर सकते हैं। तो कॉन्सेप्ट क्लियर रखना है और प्रैक्टिस करनी है, दैट्स इट। एंड जैसे CM1 में जो बड़े होते हैं प्रॉफिट टेस्टिंग के क्वेश्चंस होते हैं, तो ये काफी लेंथी होते हैं, तो क्या होता है इनको करने में भी काफी जाता है, एंड उसके बाद अगर बीच में कहीं आंसर रॉन्ग हो जाए तो पूरा क्वेश्चन का आंसर रॉन्ग हो जाता है. तो इसकी वजह से आई हैव सीन कि स्टूडेंट्स बहुत ज्यादा डिसहार्टन हो जाते हैं कि हमसे हो नहीं रहा, हमने 20 marks का पूरा सम किया आंसर. तो कैसे हमें ठीक करना चाहिए कि हम कॉन्फिडेंटली अपने आंसर्स को सॉल्व कर पाए? प्रॉफिट टेस्टिंग के क्वेश्चंस लेंदी होते हैं, बट स्लोली करेंगे अगर हम, और लाइक फुल फोकस से करते हैं, और जितना वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस आप प्रॉफिट टेस्टिंग में कर सकते हैं उतना करना चाहिए, इससे आपकी प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है कि आंसर सही निकले। करेक्ट. तो जितने वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस वी कैन सॉल्व एंड वी शुड सॉल्व इट, मतलब ऐसा नहीं कि हम खाली ऊपर ऊपर से क्वेश्चंस को देखें, नहीं हमें बैठ के पूरा पूरा सॉल्व, भले ही हमें एक क्वेश्चन में शुरू में 40 minutes लग रहा हो सॉल्व करने में, बट वी शुड सॉल्व द एंटायर क्वेश्चन. दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि हमें बीच में नहीं छोड़ना. एंड CM1 का ऐसा स्ट्रक्चर बिल्ड है कि फ्रॉम स्टार्टिंग आपको हर कॉन्सेप्ट, हर एक चैप्टर का कॉन्सेप्ट कहीं ना कहीं अप्लाई करना है, तो आप कुछ स्किप नहीं कर सकते हो.
आपको सारे चैप्टर्स को अच्छे से पढ़ना है, क्योंकि आपको सारे कॉन्सेप्ट को मेंटेन कर, सारे कॉन्सेप्ट्स को अच्छे से समझना है. वेरी ट्रू. ओके, सो आई थिंक आई हैव कवर्ड अ लॉट ऑफ क्वेश्चंस. चैट बॉक्स में आई डोंट थिंक अभी तक कुछ क्वेश्चंस है. नाउ यू ऑल कैन राइट एनी डाउट्स, एनी क्वेश्चंस यू ऑल वांट टू आस्क प्रवेश. ही इज आर ऑल इंडिया रैंक होल्डर 1 फ्रॉम जुलाई 2022 अटेम्प्ट. सो कुछ भी आपके मन में जो है यू ऑल कैन आस्क हिम नाउ. पास्ट एग्जाम्स, ओके, सो आई डोंट थिंक अभी तक कोई क्वेश्चन आया है. ऐसा कुछ नहीं है दैट बोथ ऑफ द इंस्टीट्यूट्स आर इक्वली गुड. सो ऐसा कुछ नहीं है. एनीथिंग स्पेसिफिक टू CM1 यू ऑल वांट टू आस्क, और एनी अदर पेपर यू ऑल कैन आस्क प्रवेश राइट नाउ. ओके, सो लेट अस जस्ट वेट. आई थिंक कुछ क्वेश्चंस हमारे चैट बॉक्स में आते हैं. ऑल राइट प्रवेश, तो अभी आप क्या कर रहे हो? अभी नेक्स्ट पेपर कौन सा आप प्रिपेयर कर रहे हो? मैं CS1 प्रिपेयर कर रहा हूँ फॉर द नेक्स्ट अटेम्प्ट। ओके, ग्रेट. करेंटली ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस विल कम इन IEI, सो इट्स इट इज नॉट श्योर दैट दे विल गिव ऑब्जेक्टिव बेस्ड. अब शायद नहीं होना चाहिए बिकॉज दे हैव शिफ्टेड ऑफलाइन, तो अब तो आई डोंट थिंक कुछ भी होगा. वॉट टाइप ऑफ टेक्निकल ग्लिच प्रियांशु? सो ये एक जन पूछ रहे कि आपने कैसा ग्लिच फेस किया था अपने अटेम्प्ट में. हाँ. मेरा जो ग्लिच था वो वाईफाई रिलेटेड था। मैं लैपटॉप पे वाईफाई यूज कर रहा था, तो एक बैंड जो है वो आई थिंक दो बैंड होते हैं वाईफाई में, तो जिस बैंड को मैं यूज कर रहा था वो उसके एप्लीकेशन सपोर्ट नहीं कर रहा था, इंस्टीट्यूट के एप्लीकेशन, सो मेरा लॉगिन नहीं हो पाया था। ओके, सो कैन वी प्रिपेयर फॉर CM1 एंड CS1 साइमल्टेनियसली फॉर द अप्रैल अटेम्प्ट? हाँ, अगर हमें कभी टू पेपर्स मैनेज करने हो प्रवेश, तो वो हम कैसे मैनेज कर सकते हैं? दो पेपर्स को मैनेज करने के लिए आपको टाइम एक्स्ट्रा देना पड़ेगा। अब अगर एक पेपर कर रहे हैं तो आपको 3 से 4 घंटा इनफ है, लेकिन अगर आप दो पेपर को मैनेज कर रहे हैं तो आपके पास स्पैन ज्यादा होना चाहिए प्रिपरेशन के लिए। राइट, टाइम भी, एंड देन हमें उसको अकॉर्डिंगली प्रिपेयर भी करना चाहिए कि हम अपना टाइम कैसे डिवाइड करें. अगर हम एवरी डे 5 to 6 hours भी निकाल रहे हैं, तो उसको डिवाइड कैसे करें? हम एक पेपर को अगर 3 hours दे रहे हैं, तो दूसरे को 2 hours, 2.5 hours हम दे रहे हैं. वो भी एक स्ट्रेटेजी हमें मेंटेन करना चाहिए. राइट, एंड हमें और पहले अर्ली प्रेपरेशन स्टार्ट करना चाहिए, सो दैट वी कैन फिनिश द सिलेबस ऑन टाइम टाइम एंड हम रिवाइज कर सके कॉन्टेंट को. ओके, सो एक जन का क्वेश्चन है दैट आई एम ऑल्सो फ्रॉम LIC एंड आई हैव कंप्लीटेड III फेलोशिप लास्ट मंथ. सो आई वुड लाइक टू आस्क दैट हाउ कैन आई क्लियर एक्चुअल एग्जाम्स. सो यस प्रवेश, आपने स्टार्ट कैसे किया था? आप एक बार जल्दी से अपना जर्नी बता दो इसे. मैंने एक्चुअल की पढ़ाई करी थी, मैं कॉमर्स से हूँ, तो पहले मैंने जो प्रीवियस सिलेबस था उसमें CT2 एंड CT7 सब्जेक्ट थे इकोनॉमिक्स के, क्योंकि मैं उनसे ज्यादा यूज्ड टू था अकाउंट्स इकोनॉमिक्स, तो मैंने उनसे स्टार्ट किया। जब तो आप एक या दो पेपर आप क्लियर करते हैं तो आपके अंदर कॉन्फिडेंस आता है आगे पढ़ाई करने का। तो या आप अपना देख लीजिए, अगर आपको इकोनॉमिक्स ज्यादा पसंद है, अकाउंट ज्यादा पसंद है, तो उनसे स्टार्ट कर लीजिए, या आप मैथमेटिक्स पे CMN से स्टार्ट कीजिए। राइट, सो ओके, हाँ, तो आई थिंक वही है जो पेपर हम कंफर्टेबल हो. एंड CM1 CS1 व्हाट शुड बी द फर्स्ट पेपर? सो आई थिंक CM1 शुड बी द फर्स्ट पेपर बिकॉज CM1 इज द बेसिक जहाँ पे वी लर्न अ लॉट ऑफ न्यू कॉन्सेप्ट्स व्हिच इज अप्लाइड इन CS1 एंड एनी अदर फ्यूचर पेपर्स एज वेल. सो CM1 शुड बी द पेपर दैट वी शुड स्टार्ट विथ. राइट, ओके, सो इज देयर एनीथिंग रिगार्डिंग प्रेपरेशन विच इज स्पेशली रिक्वायर्ड फॉर CM1? ओके, सो प्रवेश, यू हैव डन अदर पेपर्स एज वेल, तो ऐसा कुछ एक्स्ट्रा जो आपने CM1 के लिए किया विच यू डिड नॉट डू फॉर द CT2 एंड CT7 पेपर्स? मैथमेटिक्स आपका अच्छा होना चाहिए। नहीं है, बहुत सॉर्ट ऑफ थ्योरेटिकल पेपर्स हैं, CB1 एंड CB2 थ्योरेटिकल पेपर्स हैं, उसमें आप सेल्फ स्टडी से भी अच्छा अचीव कर सकते हैं। बट CM1 के लिए मेरे को तो कोचिंग की जरूरत पड़ी थी आपके इंस्टीट्यूट की।
आई थिंक इफ यू आर अपियरिंग फ्रॉम आईआई देन आपको आईआई के काफी पास पेपर्स सॉल्व करने चाहिए. यूके पास पेपर्स इज आईएफओ पास पेपर्स इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट दैट यू कैन डू वाइल यू आर स्टडिंग. तो आप रिविजन नोट्स कर सकते हो एंड देन वंस यू कम्प्लीट द सिलेबस यू शुड फोकस मोर ऑन आईआई पेपर्स इफ यू आर अपियरिंग फ्रॉम आईआई बिकॉज उससे आपको पेपर पैटर्न समझ में आता है विच इज वेरी इंपॉर्टेंट. एक बहुत अच्छा क्वेश्चन है दैट 15 to 20 मार्क्स ऑफ CM1 इज थ्योरी कम्प्लीट थ्योरी. So, Pravesh, how you prepared for the theory questions? Because there are one or two theory. थ्योरी क्वेश्चंस है मोस्टली प्रोटोटाइप्स के क्वेश्चंस आते हैं 3D5 से, लाइक हेल्थ के बारे में और जो आपके एंडोमेंट है, टर्म वगैरह है, उनसे रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं. तो ट्रिपल आई करने की वजह से मेरा बहुत सारा क्लियर था. तो थ्योरी क्वेश्चंस तो मेरे को एक्चुअली ज्यादा पसंद थे. अगर थ्योरी आता तो मैं अच्छा स्कोर करने का चांस होता था. करेक्ट. सो थ्योरी क्वेश्चंस के लिए आप मतलब मटेरियल रीड करना कंटिन्यूअसली बार बार ताकि वो पॉइंट्स आप रिटेन कर सको. दैट इज आल्सो वेरी इंपॉर्टेंट टू स्टडी द मटेरियल अगेन एंड अगेन. एंड आई थिंक थोड़ा रनिंग नोट्स बना लेना चाहिए जो कमेंट्स एंड ऑल आते हैं बिकॉज पेपर बी में 8 मार्क्स का 6 मार्क्स का कमेंट्स आ जाते हैं. सो फॉर दोज कमेंट्स इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि हम एक रनिंग नोट्स बना ले सो दैट क्योंकि रेपिटेटिव पॉइंट्स होते हैं तो वो हम उसको यूज कर सकते हैं. ट्रू. ओके. सो नाउ एक जन ने लिखा है दैट इशिता ने लिखा है लाइक आई हैव स्टार्टेड सीएम इन प्रेपरेशंस एंड इट इज हार्ड टू कोप अप विद द हाउ टू ओवरकम दैट दैट अगर कभी हमें सो बेसिकली शी इज आस्किंग सो बेसिकली शी इज आस्किंग कि अगर हम कहीं कॉन्सेप्ट हमारा नहीं हम समझ पाए प्रॉपरली आई थिंक स्पेशली ये सब होता है प्रॉब्लम्स आरपीआई जैसे क्वेश्चंस में जहाँ पे हम रिटेल प्राइस इंडेक्स करें बॉन्ड्स करें टर्म स्ट्रक्चर करें या फिर हम कुछ कंपीटिंग रिस्क जॉइंट लाइफ के क्वेश्चंस में कहीं ना कहीं कॉन्सेप्ट में डिफिकल्टी आता है. तो हाउ टू ओवरकम दोज थिंग्स. इसमें ऐसा है कि जैसे कुछ कॉन्सेप्ट्स हैं जो मेरे को बहुत चीज समझ में आते हैं और कुछ कॉन्सेप्ट होते हैं जो नहीं समझ में आते. तो मेरे साथ क्या था कि मेरे साथ एक स्टडी पार्टनर था इंस्टीट्यूट से ही, आपके साथ जो हम लोग कनेक्ट हो गए थे. तो हम लोग आपस में डिस्कस करते थे, जो उसको अच्छे से आता था तो वो मेरे को समझा दिया करता था, मेरे को अच्छे से आता था मैं उसको समझा दिया करता था. तो अगर आपका स्टडी पार्टनर है तो कॉन्सेप्ट क्लियर करने में बहुत ईजी होता है. करेक्ट. सो दैट इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट दैट यू मेंटेन वन स्टडी पार्टनर ताकि यू ऑल कैन डिस्कस एज वेल कैसा पेपर चल रहा है प्रिपरेशन चल रहा है एंड अगर कहीं पे डाउट्स आ जाए बीच में सो यू कैन डिस्कस इट एंड डेफिनेटली वी कैन डिस्कस इट इन द ग्रुप एज वेल. वी यूज टू डिस्कस अ लॉट ऑफ डाउट्स इन ग्रुप एज वेल. ऑल राइट. डेफिनेटली. सो थैंक यू सो मच प्रवेश. आई डोंट थिंक वी हैव एनी अदर क्वेश्चंस नाउ. थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग एंड Hopefully we can again keep one more session for the students. Thank you so much. Happy Diwali. Thank you. Thank you, ma'am. Thank you Happy so Diwali much. To you too. Thank you. Thank you, ma'am. Thank you Thank for you. joining. Thank you. Thank you.